तो गाइस आज मैं मार्केट गया था तो ये 60 वाट का सोल्डिंग आयरन परचेस करके लाया। सोल्डिंग आयरन 60 वाट का है जो लोकल मार्केट में इजीली 100 से 200 के आसपास में मिल जाता है। तो अब इसका हम अनबॉक्सिंग करेंगे। तो गाइस देख सकते हैं तो कितना अच्छा क्वालिटी का है, इसका बिल्ड भी सही क्वालिटी का ही है। तो इसे हम टेस्ट करेंगे अब। तो गाइस देख सकते हैं कितना जल्दी हीट हो जा रहा है और अच्छा वर्क कर रहा है।